Awesome viewers, welcome to another video। आज हम डिस्कस करेंगे गाड़ी अगर आपकी ईवी से पेट्रोल पे स्विच होती है तो जब नॉकिंग करती है उसके बारे में डिस्कशन करते हैं। वो उस वक्त होता है कि जब आपकी फ्यूल की क्वालिटी अच्छी ना होए। आपने अगर पेट्रोल कहीं से डलवाया है जहाँ से पेट्रोल की क्वालिटी अच्छी नहीं है या मिलावट हुई हुई है तो आपकी गाड़ी नॉकिंग करेगी। जैसे ही आप बैटरी से आपकी कार पेट्रोल पे स्विच करेगी तो गाड़ी अभी खड़ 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 करेगी, हल्की हल्की आवाज़ आएगी आपको, या खुड़ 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 करेगी। मैं इस तरह की आवाज़ आएगी। मैं आपको आवाज़ तो नहीं निकाल के बता सकता या दिखा सकता या सुना सकता, लेकिन इस तरह की आवाज़ आपकी गाड़ी करती है, नॉकिंग करती है गाड़ी। तो उसमें आपने क्या करना है कि आपने जाके अपनी गाड़ी में 500 रुपये का या 1000 रुपये का हाई ऑक्टेन डलवा लेना है, और उसके बाद इंशाल्लाह आपकी गाड़ी 10-15 किलोमीटर्स के बाद आपकी गाड़ी की आवाज़ ख़त्म हो जाएगी या इमीडिएटली ख़त्म हो जाएगी। ठीक है। और ये यही मोस्टली प्रॉब्लम होती है कि पेट्रोल की क्वालिटी ख़राब होती है, तो इसलिए आवाज़ आती है इस तरह की। और वो प्रॉब्लम सॉल्व भी इमीडिएटली हो आती है। आपको कोई जाके अपनी कोई चीज़ खुलवा के साफ़ करवाने की ज़रूरत नहीं है। और गाइस, ये थी आज की वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।